लोकल में देखिएगा तो छेनी हथौड़ी से मार मार के सामने आपको पूरा खराब कर देता है। इसमें चेंजिंग है कलर प्लेट तो ठीक है लग रहा है, देखने में ठीक लगता है। हाँ हीट मार देता है। देखिए क्लच प्लेट जो है ना दो तरीका से जलता है, ठीक है। एक होता है जो पूरा थाल हो जाता है, पूरा ब्लैक ब्लैक हो जाएगा, ठीक है। और एक कंडीशन जो होता है ना इसका जो ये होता है लेदर, पूरा ये देख रहे हैं ना पूरा ब्लैक ब्लैक पूरा मतलब यही जलेगा आपको। दो तरीके से चलता है हीट, ये जो क्लच प्लेट है ना पूरा हीट हो जाएगा। शुक्र मनाइए कि आपका ये बचा हुआ है हवा, नहीं तो खर्चा 1000 का खुला जाता खाली इसीलिए पूरा क्लच प्लेट लाइन कोई भरोसा नहीं है आज। लेना हवा चल रहा है देखने में लग रहा है देखे मेरे ऊपर सामने से तो दिखाया था ना आपको, वो हो गया दूसरा नंबर का ये हीरो हीरो लिखा भी होगा इसमें, ठीक है। ये तो दूसरा बहुत चेंजिंग मसला है। ₹100